हेलो दोस्तों, ये है ओप्पो का A5 2020 और इसकी डिस्प्ले ख़राब है। तो देखिए सारा अलग हो गया है। ये रहा फोल्डर। तो चलिए पेस्ट लगाते। कोई भी कस्टमर भाई पेस्टिंग वाला ही लगवाएं, 100-200 के चक्कर में ना रहें। फोल्डर हमारा लग चुका है। तो हमारा सेट ओके हो गया है।